हेलो फ्रेंड्स, आई एम जयश्री फ्रॉम नेचर बॉक्स। मैं आज आपको ब्रेड रोल बनाना बता रही हूँ। मैंने ये 3 बड़े आलू बॉईल करके मैश कर दिए। अब मैं इसमें 1 टीस्पून ग्रेट किया हुआ अदरक डाल रही हूँ, 1 टीस्पून कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ, थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ और 1 प्याज कटा हुआ डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसमें मटर भी ऐड कर सकते हो, शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हो। और अब हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। अब मैं इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक, थोड़ी लाल मिर्च, थोड़ी हल्दी, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 टीस्पून जीरा पाउडर। ये जीरे को भून के पीस दिया जाए और 1 टीस्पून चाट मसाला। अब हम ये सबको मिक्स करके मसाला बना लेंगे। हाँ, और 1 टीस्पून अमचूर पाउडर। हम ये सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाला बनके रेडी हो गया। तो मैं इसे ब्रेड में रोल करना बताऊंगी। मैंने थोड़ा सा पानी दिया। अब इस पानी में मैंने ब्रेड की साइड से नहीं निकाली, आपका था ब्रेड डिप करेंगे, पूरी तरीके से नहीं डिप करना है। और अब इसका एक्सेस सारा पानी निकाल लेंगे। मैंने ब्रेड से सारा एक्सेस वाटर निकाल दिया है। अब हम ब्रेड के ठीक बीचों बीच ये स्टफिंग भरेंगे और इसे रोल कर देंगे उसके चारों कॉर्नर्स लेके। आप राउंड या ओवल कोई भी शेप में बना सकते हो। मैं ये ओवल शेप में बना रही हूँ। आप ऐसे सारे ब्रेड रोल बना के 10 मिनट के लिए उनको सुखा लीजिए। फिर हम इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। अब ये तेल गर्म हो चुका है और हम अच्छा हमारे ब्रेड रोल डालेंगे। एक बार में 1 या 2 ही डालेंगे और आप इसे मीडियम गैस पे फ्राई कीजिए। इसे मीडियम गैस पे ही फ्राई करना है, बनाइए अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। मैं इसे निकाल दूँगा। बन के बिल्कुल रेडी। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्प है। थैंक यू। थैंक यू।